तो गाइस टायर तो खुल गया था और अब खुलने के बाद दिक्कत ये थी कि एक पेडॉक स्टैंड नहीं था इतना मौजूद जो बाइक का वजन उठा पाए। तो हम लोगों ने एक जुगाड़ की, क्या जुगाड़ की, एक KTM का टायर इसमें लगाया, सिंग टेप लग गया। शुरू हुई है प्रोसेस स्टार्ट करने की। कैसे खुल रहा है टायर देखिए। विष्णु भाई के इंस्ट्रक्शन में ऐसे काम हो रहे हैं। हाँ विष्णु भाई का हाथ कहाँ है, देखो दिखाओ, हाथ दिखाओ। ये हाथ है विष्णु का, इसमें रॉड अभी निकली है, दिखाओ। अभी विष्णु इस लायक नहीं है कि टायर खोल सके। इसमें ब्रिजस्टोन का टायर लगा हुआ था, खत्म पूरा हो गया, दिखाना आगे से। तो अब इसमें परेली का टायर पड़ना है अगला, वो ब्लैक कर देगा। दो स्क्रू इधर के निकाले गए और दो इधर के निकाले गए और इसके बाद ये निकाला जाएगा और टायर बाहर आ जाएगा। और कुछ खास नहीं है इसमें निकलने। तो भाई यहाँ पे खड़ी है कावासाकी, एक दो खोले गए और कैलिपर निकलेंगे। इसके बाद देखो ये बाहर आ गए, यहाँ से ये दो नट तो इधर के खुल गए, कैलिपर निकल गए। अभी नहीं कराए हैं अब, तो कैलिपर निकल गया और ये कुछ हाल है ब्रेक पैड का, थोड़े से बचे हैं, यही हाल उधर का है लगभग। बाकी हार्ले की ये वाली ब्रेक लाइन टूट गई थी तो फिर ब्रेक्स लगने बंद हो गए थे। ये हैं ब्रेम्बो के कैलिपर्स, आप देख लो मस्त 21 जो ये लिखा दिख रहा है ना, ये ईयर ऑफ मैन्युफैक्चरिंग है। और बाकी क्या है नहीं पता मुझे। तो गाइस टायर तो खुल गया था और अब खुलने के बाद दिक्कत ये थी कि एक पेडॉक स्टैंड नहीं था इतना मौजूद जो बाइक का वजन उठा पाए। तो हम लोगों ने एक जुगाड़ की, क्या जुगाड़ की, एक KTM का टायर इसमें लगाया, खोला और सब फंसा दिया। वो खड़ी है KTM, इसका टायर निकाला गया, इधर दिख लीजिए आप लोगों को पीछे। हाँ, और एक जुगाड़ है ये इनके सारे लगी है, जैक लगाया नहीं, डर लग रहा था, तो ऐसा कुछ हुआ है। अब बाकी काम चल रहा है, देखिए प्लेट खोली जा रही है, एक खुल चुकी है, वो रखी हुई है, एक खुल रही है, ऐसा कुछ हो रहा है। हाँ क्या इंस्टाग्राम पे डालना, ठीक है? ठीक है, डाल देंगे इंस्टाग्राम पे। डेंट तो इसमें पहले से कितना अजीब सा लग रहा है देखने में बिना प्लेट के। चलते हैं, चेंज कराते हैं। मास्क में टेप लगा दिया ताकि इसका खाए। बहुत आराम से करना, डर तो लग ही रहा है एक्चुअली में, लेकिन टेप लग गया। और ये फाइनल बाहर आ गया। ये क्या लग गया, इसका क्या क्या तो लगा हुआ नहीं, ये देखो अब ये लगेगा। तो गाइस हम लोग पहुंच गए हैं वाटर पार्क, प्राइवेट पूल है अपना। ऐसी चल रही है पार्टी आज की। पानी बहुत
बहुत ठंडा है, बहुत मजा आ रही है। मजा आ रही है तगड़े से। मिलते हैं तो गाइस, चलते हैं और मिलते हैं फिर आपसे बहुत जल्दी। बाय बाय। जरूरी थोड़ी देना है, चला भी अच्छी है।